हाय दोस्तों, नमस्कार। आज हम आपके लिए लेके आए हैं रेडमी का नोट 8। बहुत ही प्यारा फ़ोन है दोस्तों, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ ये आया है और हम इस फ़ोन को आज अनबॉक्स कर रहे हैं आपके सामने। देखते रहिए और बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, सबसे पहली बात मैं बोलना चाहूँगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं रुकना चाहिए आपका। 4 कैमरे हैं इस फ़ोन में। 48 मेगापिक्सल का फर्स्ट AI कैमरा है एंड फिर 8 मेगापिक्सल का है और 2 मेगापिक्सल का, और एक इसका अंडर डेप्थ सेंसर कैमरा है। और उसके बाद जो इसका फ्रंट कैमरा है वो 13 मेगापिक्सल का है दोस्तों। नॉच बहुत प्यारा है, लाइट वेट है और इसका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। 4GB 64GB वेरिएंट हमने मंगवाया है, अमेज़न से मंगवाया है। और 4GB 64GB वेरिएंट मुझे इतना नहीं लग रहा कि थोड़ा सा स्लो होगा, क्योंकि फ़ोन का जो प्रोसेसर है, क्वालकॉम प्रोसेसर है 665 का ये। ठीक है दोस्तों, और सबसे जो मुझे फ़ोन में इंटरेस्टिंग चीज़ लगी वो है इसकी लुक। बहुत ही प्यारी लुक है दोस्तों। और 18 वाट का फास्ट चार्जिंग इसके अंदर सपोर्ट करता है। चार्जर फ़ोन के अंदर ही मिला मुझे 18 वाट का। 4000 mAh की बैटरी है और जिसे कहते हैं ना, लुक में नंबर 1 पे फ़ोन है ये दोस्तों। मैं इसकी आपको दोबारा से एक बार बैक लुक दिखाना चाहूँगा। बैक लुक के साथ ये फ़ोन ऑसम लग रहा है और वेट और हर चीज़ में इस फ़ोन को 10 में से 9 मार्क दूँगा। थोड़ा सा कम इसलिए क्योंकि 1 मार्क कहीं ना कहीं मुझे अभी थोड़ा सा इसमें हल्का सा कुछ ना कुछ कमी लग रही है, लेकिन मुझे फ़ोन नंबर 1 लग रहा है दोस्तों। बैक कवर साथ में दिया है और कवर की फिनिशिंग और बहुत प्यारी है दोस्तों। बने रहिए हमारे साथ और ऐसे ही बेस्ट से बेस्ट वीडियो आपके लिए लाते हैं। ध्यान से देखिए दोस्तों, तब तक एंजॉय करिए, आगे की वीडियो देखते रहिए। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नई वीडियो में।